वेलकम बैक दत्ता फ्लाई जोन। आपको इंजीनियरिंग का बेहतरीन चीज़ अभी दिखा रहे हैं। क्या बात है भाई। इस जहाज़ का नाम है बम्बार्डियर 6500 ग्लोबल। बेहतरीन बनाया इसकी। ये सामने से देखो इसको। वाह वाह, क्या बात है। ये विंग देखो और ये इंजन, वाह कितने बड़े इंजन देखो इसके। वाह। स्टेबलाइजर देखो, वर्टिकल स्टेबलाइजर कितने बड़े हैं। हॉरिजॉन्टल स्टेबलाइजर। एलिवेटर देखो, इसके व्हील देखो भाई, क्या बात है। ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब शेयर करें। वंडरफुल।